Hi guys, welcome to the part 3 of this BMW restoration series। आज हमें गाड़ी की चाबी मिल गई और हमें गाड़ी के ओनर के बारे में भी पता चल गया। मुझे इतना तो पता था कि गाड़ी का ओनर कोई ना कोई लेजेंड ही होगा और येट वो निकला भी एक लेजेंड ही। मैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे नहीं सकता हूँ ओनर के बारे में, जितना मैं बता सकता हूँ उतना मैंने बता दिया। मुझे आज उन्होंने चाबी दे दी और मैंने गाड़ी का इंटीरियर भी देखा, इंजन भी देखा। अब वो देख के मुझे इतना तो समझ में आ गया है कि गाड़ी में ज़्यादा काम नहीं है, पॉसिबल है इसका सही होना।